મોલ અને મલ્ટીપ્લેક્સના સંચાલકોને ઝટકો. મોલ મલ્ટીપ્લેક્સના સંચાલકો નહીં લઈ શકે પાર્કિંગ ચાર્જ. પાર્કિંગ ચાર્જ ઉઘરાવશે તો થશે કાર્યવાહી. કોર્પોરેશન અને પોલીસ કાયદેસરની કાર્યવાહી કરી શકશે. હાઈકોર્ટની ખંડપીઠે આપ્યો મહત્વનો નિર્ણય. ગીર સોમનાથ કોડીનારના છારા ગામના દરિયા કિનારે આકાર પામી રહેલ શાહપુરજી પાલોનજી કંપનીનો પોર્ટ ફરી વિવાદમાં. સ્થાનિકોએ રોજગારી અને જમીન અપૂરતા વળતર સહિતની માંગોને લઈ કરાયા ધરણા. અરવલ્લી જિલ્લાના મેઘરજ તાલુકામાં આવેલા મોટી મોયડી અને મોટી મોરી ગામે ચુડવેલ નામની જીવાતે લોકોનું જીવવું કર્યું મુશ્કેલ. ચુડવેલ જીવાતના આતંકથી કેટલાક લોકો તો સ્થળાંતર કરવા મજબૂર. ગામની દરેક દુકાન અને મકાનો પર ચુડવેલ જથ્થામાં જોવા મળી. વડોદરામાં પાણીપુરીની લારીઓ પર આરોગ્ય વિભાગના દરોડા. પાણીપુરીનું ઉત્પાદન કરતા એકમો પર જઈ તમામ સામગ્રીના લીધા સેમ્પલ. વડોદરામાં હજુ પણ દૂષિત પાણીની સમસ્યા યથાવત. પૂર્વ અને દક્ષિણ વિસ્તારોમાં મળી રહ્યું છે દૂષિત પાણી. વાડી, ગાજરાવાડી, પાણીગેટમાં દૂષિત પાણીની સમસ્યા. દૂષિત પાણી આવતા સ્થાનિકોમાં રોષ. બનાસકાંઠાના જિલ્લામાં 191 ગામોમાં ગૌચર ગાયબ. 1019 ગામોમાં ગૌચરની ઘટ હોવાનો સરકારનો સ્વીકાર. માત્ર 40 ગામોમાં છે પૂરતું ગૌચર. ધારાસભ્ય કાંતિભાઈ ખરડેના પ્રશ્નમાં સરકારનો જવાબ. ગુજરાતમાં સરકારી અનાજમાં કૌભાંડની ગૂંજ. છોટાઉદેપુરમાં સરકારી સસ્તા અનાજમાં કૌભાંડ થયાની આશંકા. ગોડાઉનમાં ચોખા, ઘઉંની બોરીમાં ઘટ હોવાની શક્યતા. જિલ્લા પુરવઠા અધિકારીએ ગોડાઉન કર્યું સીલ. એમ્સી આરોગ્ય વિભાગની કાર્યવાહી. મચ્છરનું બ્રીડિંગ મળી આવતા એકમો સામે કરાઈ કાર્યવાહી. લાંભા સ્થિત એમ્સ ઇન્ટરનેશનલ સ્કૂલની ઓફિસમાં મચ્છરનું બ્રીડિંગ મળી આવતા કરવામાં આવી સીલ. અમદાવાદના મ્યુનિસિપલ કમિશનરે કામગીરીનું કર્યું જાત નિરીક્ષણ. જમાલપુરમાં માર્યો રાઉન્ડ તો અધિકારીઓ સાથે લીધી મુલાકાત. જ્યારે લોકોને સમસ્યા ન સર્જાય તે માટે કર્યા સૂચનો. જમાલપુર બાદ વિજય નહેરા પહોંચ્યા વિરાટનગર. અમદાવાદના રસ્તા પર ઉતર્યા મ્યુનિસિપલ કમિશનર. કમિશનર જાતે જ તપાસ માટે આવતા અધિકારીઓ થયા દોડતા. વહેલી સવારથી જ અલગ અલગ વિસ્તારમાં કરી રહ્યા છે તપાસ. અમદાવાદમાં રોગચાળો વકરતા એમસી આવ્યો હરકતમાં. શહેરમાં 143 કન્સ્ટ્રક્શન સાઇટ પર કર્યું ચેકિંગ. 67 સાઇટને ફટકારી નોટિસ. 5 સાઇટની કરાઈ સીલ. મચ્છરોનું બ્રીડિંગ મળી આવતા 23 સાઇટ પાસેથી 3,78,000 વસૂલાયો દંડ. અમદાવાદ એમસીના હેલ્થ વિભાગે 3 ઝોનમાં હાથ ધર્યું ચેકિંગ. નવરંગપુરાની સમ્યક 49 સાઇટને કરાઈ સીલ. તમામ માર્ગ પર વરસાદી પાણી ભરાતા મચ્છર ના મળી આવ્યા બ્રીડિંગ. ભાવનગર જિલ્લા પંચાયત ખરીદશે હેલ્થ એટીએમ. પાણી પૈસા બાદ હવે આવ્યું હેલ્થ એટીએમ. જિલ્લા પંચાયત 10 લાખના ખર્ચે ખરીદશે હેલ્થ એટીએમ. જિલ્લામાં મહુવા, જેસર અને ભાવનગરમાં એટીએમ મુકા વિચારણા. એટીએમ જણાવશે 12 પ્રકારના રોગ અને કહેશે ઉપચારની દવા. અમદાવાદ ઓઢવ વિસ્તારમાં કરાય દબાણ માપણીની કામગીરી. ઓઢવના રબારી વસાહત વિસ્તારમાં કામગીરી શરૂ. ચુસ્ત પોલીસ બંદોબસ્ત વચ્ચે માપણીની કામગીરી શરૂ કરાઈ. કચ્છમાં માઇનિંગ માટેની પરવાનગીઓ માટેની અરજીઓ એક દાયકા સુધી નક્કી નહીં કરાતી હોવાની રજૂઆત સાથે હાઈકોર્ટમાં કરાઈ પિટિશન. હાઈકોર્ટે કચ્છ કલેક્ટરને 90 દિવસમાં આવી અરજીઓ પર નિર્ણય લેવાનો આદેશ કર્યો. અમદાવાદ સુભાષ બ્રિજ સ્થિત આરટીઓમાં સોફ્ટવેરમાં ખામી સર્જાતા પાકા લાયસન્સ માટે ટેસ્ટની કામગીરી કરાઈ બંધ. સુભાષ બ્રિજ આરટીઓ કચેરીમાં ટેસ્ટ માટે આવેલા રજિસ્ટારોને બાવડા, વસ્ત્રાલ તેમજ ગાંધીનગર આરટીઓ કચેરીમાં ટેસ્ટ માટે મોકલી અપાયા. વરસાદથી દેશભરમાં એરપોર્ટ પર 3 દિવસમાં એરપોર્ટ પર વિમાન લપસી જવાની 6 ઘટના બની. ઘટનાને લઈ ડાયરેક્ટર જનરલ ઓફ સિવિલ એવિએશન વિભાગે હાથ ધરી તપાસ. અમદાવાદના એરપોર્ટ ડાયરેક્ટરને નોટિસ આપી 15 દિવસમાં જવાબ આપવા કહ્યું. અમદાવાદ એરપોર્ટનો રનવે લપસી પડાય તેવો એરસ્ટ્રીપ પાસે ગટરના ખુલ્લા ઢાંકણા મળ્યા જોવા. ડીજીસીએ કરેલા ઇન્સ્પેક્શનમાં થયો મોટો ઘટસ્ફોટ. રનવે સરફેસની આસપાસ ખુલ્લા વાયરોના ઢગલા, કોન્ક્રીટનો માલસામાન સહિતના કામોમાં અનિયમિતતા. મોરબી નગરપાલિકાની સામાન્ય સભામાં ભારે હોબાળાની વચ્ચે 242.71 કરોડનું બજેટ મંજૂર. બજેટ સહિતના એજન્ડા સહિત મિનિટ બુકમાં છેડછાડ સહિતના મુદ્દે ભાજપના સભ્યે શોર્ટ કાઢીને દર્શાવ્યો વિરોધ. બેઠકમાં કોંગ્રેસના 24 અને ભાજપના 20 સભ્યો રહ્યા હતા હાજર. સુરતમાં મકાનના પાર્કિંગમાં ભણે છે ગુજરાતનું ભવિષ્ય. સુરતના પૂણા ગામ મકાનના પાર્કિંગમાં ચલાવાય છે આંગણવાડી. છેલ્લા 4 વર્ષથી ચાલી રહી છે આંગણવાડી. નગરસેવકની રજૂઆત બાદ નથી ફાળવાયું મકાન. ગુજરાતમાં 2 વર્ષમાં 2,696 એકમો સામે પ્રદૂષણ ફેલાવવાની ફરિયાદ નોંધાઈ. સૌથી વધુ મોરબીના 377 એકમો ફરિયાદ નોંધાઈ. બીજા નંબરે સુરતના 285 એકમો સામે ફરિયાદ નોંધાઈ. જ્યારે કે ત્રીજા નંબરે અમદાવાદના 193 ફરિયાદ નોંધાઈ. રિયલ એસ્ટેટ માર્કેટ ઉંચકાયાનો. નાઇટ ફ્રેન્કના રિપોર્ટ મુજબ શહેરમાં રેસીડેન્શિયલ પ્રોજેક્ટમાં 157% વધારો.
साउथ बोपल सिंधु भवन रोड आंबली में मकान वेचाण वध्यु। राज्य की सरकारी स्कूलों में 6 वर्ष में 8 लाख विद्यार्थियों घटिया। वर्ष 2012-13 में 61 लाख विद्यार्थी था, जो घटी ने वर्ष 2017 में 53 लाख थया, जेनी पाछड़ आरटीई में प्रवेश और खानगी स्कूलों मार्केटिंग जवाबदार। वकफ बोर्ड में नवा सभ्य की निमणूक नहीं करवा सामे हाईकोर्ट में कराई रीट। गुजरात स्टेट वकफ बोर्ड नो कार्यकाल पूर्ण थई गयो होवा छतां नवा सभ्य की नहीं थई निमणूक। कोर्टे सरकार ने सोगंदनामा स्वरूपे जवाब रजू करवा आदेश कर्यो। सूरतना कामरेज में भरत नायक सहित बिल्डर्से पटेल मॉडल टाउनशीप नामनो प्रोजेक्ट नाख्यो, जेमां असंख्य लोकोए फ्लेटना नामे रोकाण कर्यु, पण हजु सुधी तेओने नथी मळ्या तेमना घर, जेथी रोकाणकारोए सूरत पोलीस कमिश्नरने कार्यवाही करवा आप्यु आवेदनपत्र। युवती गर्भपात करावा मानसिक होस्पिटले सेशन्स कोर्ट में करी अरजी। मानसिक अस्वस्थ युवती पर दुष्कर्म थया बाद 16 सप्ताह गर्भपात होवानुं सामे आव्युं, त्यारबाद गर्भपात करावा सेशन्स कोर्ट में कराई अरजी। जीएसटी की तपास में राजकोट और मोरबी में 1.3 करोड़ की करचोरी पकड़ाई। 11 पेढ़ीओ पर जीएसटी विभाग कर रही है तपास। बोगस बिलिंग की आशंका ने पगले कॉटन जेलिंग एल्युमिनियम मेटल व्यापारियों ने त्यां कराई तपास। वरसादी सीजन में दीवना दरिया पर लगावा 144 की कलम। चौमासा में दरिया तोफानी बनता, दरिया में न नहावा अंगे प्रवासियों ने अपील। प्रवासियों मात्र दरिया पासे जई शकशे, परंतु दरिया में नहावा पर प्रतिबंध लगावाय। भावनगर सांसद भारतीबेन शियाळे सीएम ने लख्यो पत्र। सिहोर घांघरी नजीक ओवरब्रिज बनावानी करी मांग। वर्तेश गांव में ओवरब्रिज बनावानी करी मांग। ट्राफिक की समस्या ने पगले सांसद ने मुख्यमंत्री ने पत्र लखीने मांग। मुख्यमंत्री विजय रूपाणी की अध्यक्षता में मड़ी कैबिनेट की बैठक। जल संचय और वरसाद की स्थिति ने लई कराई चर्चा। बजेट सत्र दरमियान मुद्दा की थशे चर्चा, तो पेंडिंग कामों ने अपाशे बहाली। बनासकांठा में तीड़ नो मुद्दों विधानसभा में उठता, सरकार तात्कालिक एक्शन में। आरसी फरदू तात्कालिक तीड़ असरग्रस्त विस्तार की मुलाकातें पहुंचा। अधिकारियों ने खेडूतों साथे मड़ी परिस्थिति नो मेळ्यो तार। बनासकांठा में तीड़ ना आक्रमण मामले बावाना धारासभ्य ए कृषि मंत्री आरसी फरदू ने लख्यो पत्र। खेडूतों ने वर्तर आपवा कराई मांग। मुख्यमंत्री विजय रूपाणी की डीनल डिप्लोमसी। सांजे मंत्री और धारासभ्यों साथे भोजन समारंभ, तो साथ ही राजकीय परिस्थिति पर थई शके छे औपचारिक चर्चाओ। विधानसभा में बजेट सत्र में चर्चा में विपक्षी नेता भाजप पर प्रहार। कहूं सरकार भाजपा विकास दायरा में बाहर आने सरकार गुजरात नो विकास करे। गुजरात पर हाल में 3.70 लाख करोड़ रूपया देव। सवर्ण शब्द ने सरकारी गणाव्यो गैरबंधारणीय। सवर्ण शब्द ने दूर करने माटे गुजरात सरकारे कर्यो आदेश। स्कूल यूनिवर्सिटी पालिका पंचायतों रेकॉर्ड में सवर्ण शब्द ने दूर कर राष्ट्रीय मानव आयोग में रजूआत थता लेवा। मानलवा युवक ना मौत मामलो गूंजे लोकसभा में। कांग्रेस ना सांसद के सुरेशे लोकसभा में मुद्दों उठाव्यो, संसद में चर्चा करवा आपी नोटिस। गुजराती लोकगायिका गीता रबारीए पीएम बाद सीएम साथे करी मुलाकात। गीता रबारी ना गीत रोणा शेरमा ने अत्यार सुधी में 25 करोड़ करता वधारे व्यूज मळ्या छे अने गीत सोशियल मीडिया में हाल धूम मचावी रह्यु छे। नवा सीएनजी पंपनी स्थापना माटे 7 दिवस में अपाशे मंजूरी। मुख्यमंत्री विजय रूपाणीए करी जाहेरात। सीएनजी स्टेशन झड़पथी स्थपाय ते माटे फायर विभाग पासेथी लेवानी थती मंजूरी माटे ऑनलाइन अरजी पण करी देवाई। 7 करोड़ खर्चे बीआरटीएस कोरिडोर आगळ स्वीप गेट लगावाशे। बीआरटीएस कोरिडोर में खानगी वाहनों घुसता रोकवा लगावाशे ऑटोमेटेड डोर। 7.7 करोड़ खर्चे बीआरटीएस कोरिडोर में तैयार कराशे स्वीप गेट। राजकोट में डॉक्टर बाबा साहेब ओपन यूनिवर्सिटी में छबरडो आव्यो सामे। एफआईबीए की आज की परीक्षा में कालनु पेपर पूछायु। यूनिवर्सिटी की भूल ने कारण तमाम प्रश्नों कालना पेपर ना पूछवामां आव्या। राजकोट पुलिस की प्रोहिबिशन की मेगा ड्राइव पूर्ण। 300 लीटर देशी दारू और 1500 लीटर विदेशी दारू बनावा आथा कर नाश। पुलिस की मेगा ड्राइव में एक आरोपी की धरपकड़। सूरत ना जहांगार पुलवामा अंधश्रद्धा ने वश थई पतिए पोतानी पत्नी ने बाळको न थता बुआ पासे अपाव्या डाम। पत्नी आघात में आवी करी आत्महत्या। मृतक कोमल नी माताए नोंधावी पति विरुद्ध फरियाद, तो पोलीसे करी पति नी धरपकड़। भरेली बंदूक साथे नेताजी ना जिंगा लाला। उत्तराखंड ना भाजपा धारासभ्य बंदूक साथे नाचता आव्या विवाद में। कुंवर प्रणव सिंह चैम्पियन नो विवादित डांस वायरल थता बीजेपीए कड़क कार्यवाही नी करी बात। बनासकांठा में दातीवाड़ा में धनेरी गामना प्रेमी पंखेड़ा झेरी दवा गटगटावी आत्महत्या प्रयास। बन्ने प्रेमी पंखेड़ाओं ने सारवार माटे पालनपुर सिविल में खसेड़ाया। गोंडल में जाहिर मार्ग पर निमड़ा झाड़ पर एक युवक और एक युवती मृतदेह। युवक युवती एकदम कारणोसर गड़े फांसो खाई लेता बेना मौत निपजा।
गोंडल शहर पुलिस घटनास्थले पहुंची वधु तपास हाथ धरी। सूरत डिंडोली में युवक की हत्या, अजाण्या लोकोए करी युवक की हत्या, हत्या करीने लाश फेंकी देवाई। बे मास में सूरत में चार हत्याओ थई। छोटाउदेपुर नसवाड़ी ने केवड़ी गाम में सगा भाई करी पोताना भाई की हत्या। कुहाड़ी घाट जीती पोताना सगा भाई ने उतारे मौत ने घाट। हत्या पाछळनुं कारण अकबंध, पोलीस तपास शुरू। बोटादना गढ़ा उगामेड़ी गा में एक युवा ने कराई हत्या। युवक की हत्या पाछळनुं कारण हजू पण अकबंध। पोलीसे मृतदेह ने पोस्टमोर्टम अर्थे गढ़ा खसेड़ी घटनास्थले पहुंची तपास शुरू करी। महेसाणाना बलोल बस स्टेण्ड पासे बाइक और बस वच्चे ओवरटेक करवा बाबते बस ड्राइवर ने मार्यो बाण। युवक बलोल गामनो रहेवासी। बस स्टेण्डे लोकोना टोळा एकठा थता पोलीसे स्थळे पहुंची आगळनी कार्यवाही करी शुरू। मोरबी राजकोट हाईवे पर ट्रक और फोर्ड फिगो कार वच्चे अकस्मात थयो, जेमां 27 वर्षीय वैभव पटेलनुं निपजू मौत। टंकारा पोलीसे बनावनी नोंध करी कायदेसरनी कार्यवाही शुरू करी। अमदावाद में युवक ना मौत मामले शकमंदों की अटकायत। पुलिस आरोपी ने शोधवा चार टीम बनावी। आरोपियों ना संबंधियों ने त्यां पण कराई तपास। आठ लोगों सामे नोंधाई फरियाद। पुलिस हाजरी में प्रेम प्रकरण में युवक की करी हती हत्या। भावनगर ना तड़ाजा में दीपड़ाए बाड़की ने फाड़ी काढ़ी। गर्भहार सूता परिवार की बाड़की ने उठावी गयो दीपड़ो। परिवार पाछळ दौड़ता दीपड़ो बाड़की ने मूकीने भाग्यो। बाड़की नुं घटनास्थळे मौत। बाड़की ना मौत बाद लोको मरोश। महेसाणा में राधनपुर रोड पर एक मार्केट में मजूर की मौत। मोड़ी रात्रे थयेला मजूर की मौत कारण अकबंध। 25 वर्षीय करशन भाई बारैयानुं थयुं मौत। मृतदेह ने पोस्टमोर्टम माटे खसेडायो। वचगाळाना जामीन पर मुक्त थई बाद में पेरोल जम्प करी फरार थयेला आरोपी ने तेना सागरितों ने सूरत क्राइम ब्रांचे झड़पी पाड्या, जेमां एक आरोपी सगीर वयनो। आरोपीए 6 जेटली घरफोड़ चोरीओ ने आप्यो अंजाम। आणंद में फायरिंग करी युवक की हत्या मामले पुलिस करी इलियास मच्छी सहित इरशाद उर्फे काली की धरपकड़। पैसा नहीं लेती देती में फायरिंग करी युवक की कराई हत्या। अमदावाद मीठाखड़ी में पीजी में चोरी करनार युवक की करी धरपकड़। अगाउ पीजी में रहता युवके ज मोबाइल और रोकड़नी करी हती चोरी। पीजी में लगेला सीसीटीवी कैमरा में युवक थयो हतो कैद। युवक सामे नवरंगपुरा पुलिस स्टेशन में नोंधाई थी। चौमासा में चोरी की घटना वधु बनता तेने डामवा माटे बारडोली माणिकपोर गामना लोको रात्रि उजागर करवा बन्या मजबूर। एक रात्रि में 15 थी वधु लोको, ज्यारे कि 11 थी 5 वाग्या सुधी जागीने पहेरो भरवानुं नक्की करायुं। राजकोट पुलिस प्रोहिबिशन की मेगा ड्राइव पूर्ण। 300 लीटर देशी दारू और 1500 लीटर विदेशी दारू बनावाना आर्थानो कर्यो नाश। पुलिस मेगा ड्राइव में एक आरोपी की धरपकड़। भावनगर वलभीपुर कानपुर जवान शहीद। जम्मू कश्मीर में गाड़ी पलटी मारता थी इजा। सारवार दरमियान दिलीपसिंह दोड़िया थया शहीद। भावनगर में जवान जम्मू कश्मीर में थया शहीद। वलभीपुर कानपुर गामना रहवासी दिलीपसिंह दोड़िया जम्मू कश्मीर में थया शहीद। अंबाजी में गुरुवार बंद एलान। वरसाद खेंचाता मेघराजा ने रीझवा गाम उजाणी अपायु बंद। शालाओं और बजारों स्वैच्छिक रीते बंद राखवा सरपंच की अपील। तापीना उकाई डेम में पानी की आवक लई डेम की सपाटी में एक फूट वधारो। छेल्ला 5 दिवस में 50 एमसीएम जेटला पानी की आवक थई डेम में, जारे के 600 क्यूसेक जेटली आवक नोंधाई। नवसारी में 2 दिवस विराम बाद फरी वरसाद शुरू। वरसाद ने लई रस्ताओ पर फरी वळ्या पानी। वरसाद वरसता लोगों ने गरमी और बफारा की मिली राहत। वरसाद डांगर की खेती में लाभदायी। अन्य विस्तारों में वरसाद जोर घटता 6 शहरों महत्तम तापमान 37 डिग्री ने पार कर गयु। आगामी सप्ताह दरमियान अमदावाद सहित राज्य में महत्तम लघुत्तम तापमान में वधारो थता गर्मी में सामान्य वधारो थवानी शक्यता। वृक्षों वावो पर्यावरण बचाओ आ उद्देश्य साथ मध्यप्रदेश ग्वालियर में एक नववधुए सासरी पक्ष सामे मुकी 100 प्लांट वावानी शरत। जान में आता पहला सासरी पक्ष तरफ थी लगावाया 100 प्लांट और बीजा लोगों ने वृक्ष वावानी पण आपी सलाह। के संकट में नौ वड़ा। कांग्रेस नेता शिवकुमार पहुंचा मुंबई। बड़वाखोर धारासभ्य ने मळवा पहुंचा। शिवकुमार ना विरोध में कराया सूत्रोच्चार। राजीनामू न स्वीकार करवा पर बागी विधायक विधानसभा स्पीकर रमेश कुमार ने विरोध सुप्रीम कोर्ट में करी अरजी दाखिल। जाने जोई राजीनामू न स्वीकारता होवानो कर्यो उल्लेख। आ मामले गुरुवार सुप्रीम कोर्ट में थशे सुनावणी। अमित शाह राज्यसभा में कहूं पुलवामा हमला बाद जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों ने मिली रही है सफलता। पुलवामा हमला बाद 93 आतंकियों ने करवामा आया था। गृह मंत्रालय मुजब जम्मू कश्मीर में जीरो टॉलरेंस पॉलिसी सफल रही। गत वर्ष की सरखामणीए जम्मू कश्मीर में सरहद पार की घुसणखोरी की घटनाओं में 43% घटाड़ो थयो तो 22% आतंकियों ने ठार मराया।
काश्मीरी मूळना रहेवासी आसिया अंदरवीना घर ने एनआईए की टीमें कर्यु सील। घर की बहार एनआईए अधिकारी लगावी पोस्टर। देश विरोधी गतिविधियों में शामिल होवानो आसिया पर आरोप। आसिया हजू पण तिहाड़ जेल में बंद। जेद्दाह की आती एर इंडिया की फ्लाइट में झमझमन पानी ला नहीं सकवा निर्णय अंगे थे विवाद बाद एरलाइन से माफी मांगी। एर इंडियाए कहूं कि हज यात्री 5 दिन सुधी झमझमन ला सकते पानी। एविएशन मंत्रालय हस्तक्षेप बाद निर्णय लेवायो। नीति अंगे 31 जुलाई सुधी में पोताना सूचन मोकली आपवा जणाव्यु। केन्द्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाले निशंके संसद में कहूं कि ऑगस्ट सुधी में राज्यों शिक्षण मंत्री आ अंगे योजाशे बैठक। कांग्रेस अध्यक्ष पद पर राजीनामु आप चुकेला राहुल गांधी राजीनामु परत नहीं ले तो बिहार कांग्रेस कार्यकर्ताओं आत्मदाह की उच्चारी चिमकी। 16 कार्यकर्ताओं आत्मदाह करवानी करी मांग। लोकसभा चूंटी में अमेठी थी राहुल गांधी हार बाद पहली बार एक दिवसीय मुलाकातें जमा गौरीगंज में कांग्रेस कार्यकर्ताओं साथ एक बैठक करते त्यारबाद बपोरे बाभनपुर गाम जई कांग्रेस एक दिवंगत ब्लॉक प्रमुख दिनराज प्रसाद त्रिवेदी परिवारजनों की करते मुलाकात। संघ की अखिल भारतीय वार्षिक प्रचारक बैठक 11 जुलाई विजयवाड़ा में आरंभ थे। संघ प्रमुख मोहन भागवत और सर कार्यवाहक भैयाजी जोशी बैठक में रहते हाजर। आ बैठक 13 जुलाई सुधी चलते। जनता दल युनाइटेड ना उपाध्यक्ष प्रशांत किशोर वर्ष 2021 की विधानसभा चूंटी में तृणमूल कांग्रेस में प्राण फूंकवा 11 जुलाईए नजरूल मंच में पार्टी नेताओं साथे बैठक करते। अरुण जेटली ने मळ्यो बीजो सरकारी बंगलो। हवे जेटली 22 अक्टोबर रोड पर सांसद तरीके अपायो बंगलो। हाल जेटली पोताना कैलाश कॉलोनी वाला घरे अस्वस्थ होवाने कारणे जेटलीए मंत्री पद स्वीकारवानो कर्यो हतो इनकार। राजौरी जिल्ला में भारे वरसाद ने कारण नदी नाळा उभराई रहा है। नदियों भयजनक सपाटीए छे जेने लईने अहींना लोकोमां छे भयनो माहोल। लोकोमां 2014 में आवेल फ्लडनो भय। नदी कांठे रहता स्थानिको ने भयने कारणे करवी पड़ी हिचकत। सतत पड़ी रहे वरसाद ने कारण टिहरी डेम की झीलू जलस्तर में थोड़ा वधारो। जुलाई की शुरुआत में ज 9 मीटर सुधी वधारो। झीलू जलस्तर 750.20 आरएल मीटर पहुंची गयु जेना विद्युत उत्पादन में मैं मदद। चंपावत जिला में छेला बे दिवस पड़ेला वरसद ने कारण जनजीवन थू प्रभावित। टनकपुर की घाट सुधी बनती आलवेदर सड़क 12 कलाक की बंद तो वाहनों की अवरजवर पर खतरो। अलीगढ़ की जेल में एक रईस नामनो कैदी थयो फरार। पुलिस कस्टडी में कैदी फरार थया बाद त्रण पुलिसकर्मी ने सस्पेंड करवामां आव्या अने त्रणनी धरपकड़ करवामां आवी। पुलिसकर्मी सामे 323 अने फरार कैदी पर 224 आईपीसी की कलम लगावामां आवी। उत्तर प्रदेश प्रयागराज में हाईकोर्ट सामे लीमड़ा की झाड़ अचानक पड़ जता मची अफरातफरी। अति जूनो लीमड़ा झाड़ गाड़ियों पर पड़ता 3 गाड़ियों ने थयु नुकसान। झाड़ पड़वा की घटना में कोई जानहानि समाचार नहीं। उत्तर प्रदेश मिर्जापुर में अनेक गामडाओं में पकड़ाया मगर। भारे वरसाद ने कारण नदियों में गामडाओं में तणाई आवे छे मगर। मगर देखाता स्थानिकोए कर्यो वन विभाग नो संपर्क। वन विभागे मगर ने पकड़ी पाड्यो। दिल्ली की एर फ्रांस फ्लाइट में सर्जाई टेक्निकल खामी। एर फ्रांस की फ्लाइट नंबर AF-2225 में टेक्निकल खामी ने कारण 26 यात्रियों ने फ्लाइट में उतरवू पड़ू। नीचे 26 पेसेंजर ने ऑफलोड कराता फ्लाइट पर उतरी मौत। स्पाइसजेटना टेक्निशियन राहित पांडे थयु मौत। गत रात्रे कोलकाता एयरपोर्ट पर दुर्भाग्यपूर्ण घटना में टेक्निशियन रोहित पांडे थयु अवसान। 32 समन एयरपोर्ट पर पार्क करेल Q-400 एयरक्राफ्ट पर मेंटेनेंस काम करती वक्त टेक्निशियन निपजू मौत। अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रम्प फेसबुक और ट्विटर की नाराज जवा मब्या। सोशियल मीडिया क्षेत्र वती जती चैलेंजों पर बोलावेली एक समिट में बंने कंपनियों ने आमंत्रण न अपाय। आ समिट 11 जुलाई योजाश। ट्रम्प ने फरी धमकी कहूं अमेरिकी चीजों पर भारत ने ड्यूटी हवे सहन नहीं करिए। आयात ड्यूटी मुद्दे अमेरिका भारत वच्चे तंगदीली वधवाना एंधा। ट्रम्प अमेरिका फर्स्ट नीति ने जोरशोर से आगे वधारी रहा है। थोड़ा दिवस अगाउ भारत ने ड्यूटी किंग गणावी। पाकिस्तान ना खुरम नवाजे एक वीडियो शेयर कर्यो जेमा A380 एयरबस ऑयल टैंकर साथ अथड़ाता बची जाए छे। नवाज देखे छे के पायलट की समय सूचकता से सैकड़ों जिंदगी बची। हकीकत में वीडियो एक वीडियो गेम नो हतो जेने लई ट्विटर और यूट्यूब पर घणा ट्रोल थया। उत्तरीय स्पेन में तीव्र और अचानक तूटी पड़ेला वरसाद ने कारण पूर की स्थिति सर्जाता अनेक कार पानी में तणाई। मुशलधार वरसादे चौमेर ताराजी सर्जी दीधी जेने कारण रस्ताओं पर पानी भराया तो स्पेन ना विविध भागों में वीजळी डूब गई। अमेरिका में पूर थी रस्ताओं पर फरी वळ्या पानी। भारे वरसाद ने पगले व्हाइट हाउस ना बेजमेंट पर भराया पानी। एटलू ज नहीं व्हाइट हाउस की आसपास पर भराया पानी तो रस्ता पर उभेली कार्स पर पानी में अर्ध डूबेली जोवा मळी।
इंडोनेशियाए पोताने त्यां कोई पण देशनो कचरो डम्प थवा देशे नहीं। ते ऑस्ट्रेलियाने तेनो 210 टन कचरो पर परत करशे, जे सुरवाया शहेरमां 8 कंटेनरमां मोकलवामां आव्यो हतो, तेमां बेकार थई गयेला कागळनो समावेश। હોંગકોંગમાં સરકાર વિરોધી દેખાવકારો અને પોલીસ વચ્ચે ભયંકર અથડામણ થઈ। આ હિંસા મોંગકોક જિલ્લામાં ત્યારે ભડકી જ્યારે પોલીસે નકાબધારીઓના એક નાના જૂથ પર લાઠીચાર્જ કર્યો, જેમાં મોટાભાગના યુવા દેખાવકારો હતા। રશિયામાં સોલર બેટરી વડે સંચાલિત પ્લેને ભરી પહેલી ઉડાન, 1700 કિલોમીટરનું અંતર કાપી તે મોસ્કોથી પહોંચ્યું ક્રિમિયા। સફળતા મળ્યા બાદ તેનું પ્રોડક્શન શરૂ થશે, 7 દિવસમાં સૌર ઉર્જા વડે આપોઆપ થશે ચાર્જ। બાંગ્લાદેશમાં રોહિંગ્યા શરણાર્થીઓના કેમ્પમાં વરસાદ પછી થયેલા ભૂસ્ખલનને કારણે એકનું મોત, જ્યારે 4500થી વધુ લોકો થયા બેઘર। ફોકોક્સ બજારની આસપાસના કેમ્પ્સમાં 72 કલાકમાં લગભગ 35 સેન્ટીમીટર વરસાદ। ઇંગ્લેન્ડના બ્રિસ્ટોલ શહેરમાં યોજાતો વાર્ષિક સેન્ટ પોલ કાર્નિવલ દેશનો એકમાત્ર આફ્રિકન કેરેબિયન કાર્નિવલની થઈ ઉજવણી, જેમાં શહેરના વિવિધ મ્યુઝિક બેન્ડ તથા ડાન્સ ગ્રુપે ઉત્સાહપૂર્વક લીધો ભાગ। વરસાદને કારણે અટકેલી ભારત ન્યૂઝીલેન્ડ વચ્ચેની સેમીફાઇનલ આજે ફરી રમાતા, વડોદરાના સહજ રંગોલી ગ્રુપે ટીમ ઇન્ડિયાને સપોર્ટ કરવા કરી રંગોળી। સહજ રંગોળી ગ્રુપે ભારતીય ટીમના તમામ ખેલાડીઓના ફોટા વડે રંગોળી કરી ભારતીય ટીમને કરી સપોર્ટ। ક્રિકેટ વર્લ્ડ કપ 2019માં સતત 8મી વાર ન્યૂઝીલેન્ડની ઓપનિંગ જોડી રહી ફ્લોપ। ઓપનિંગ જોડી ફ્લોપ રહેતા કેપ્ટન કેન વિલિયમ્સે સંભાળી બાજી। કેપ્ટન વિલિયમ્સને 3 મેચમાં પહેલી જ ઓવરથી સંભાળવી પડી। વિશ્વકપ 2019ની સેમીફાઇનલમાં ન્યૂઝીલેન્ડની સામે મેદાન પર ઉતરતા જ ભારતીય વિકેટકીપર બેટ્સમેન મહેન્દ્રસિંહ ધોનીએ રચ્યો ઇતિહાસ। ધોનીના કરિયરની આ 350મી મેચ, ભારત તરફથી સચિન બાદ 350 વનડે રમનારો બીજો ખેલાડી બન્યો। ટીમ ઇન્ડિયાના ફાસ્ટ બોલર જસપ્રીત બુમરાહે વર્લ્ડ કપ 2019માં મચાવ્યો હાહાકાર। બુમરાહે ન્યૂઝીલેન્ડ સામેની પહેલી ઓવર ફેંકતાની સાથે જ નોંધાવ્યો રેકોર્ડ। આ વર્લ્ડ કપમાં સૌથી વધારે મેડન ઓવર ફેંકનારો દુનિયાનો પહેલો બોલર બન્યો બુમરાહ। ક્રિકેટર રવિન્દ્ર જાડેજાના પત્ની રીવાબાએ વ્યક્ત કરી ઈચ્છા, કહ્યું રવિન્દ્ર જાડેજા વર્લ્ડ કપ ટ્રોફી ઉઠાવે અને તેને જામનગર લાવે। રીવાબાએ કહ્યું જામનગરના લોકોની પણ આશા છે કે રવિન્દ્ર વર્લ્ડ કપ ટ્રોફી સાથે જામનગર આવે। ઓસ્ટ્રેલિયા એજન બેસ્ટનમાં યજમાન ઇંગ્લેન્ડ સામે વર્લ્ડ કપની બીજી સેમીફાઇનલ રમશે। મેચ પહેલા કોચ જસ્ટિન લેંગરે ખેલાડીઓની રીધમ પાછી લાવવા અજમાવ્યો નવો અખતરો। નેટ પ્રેક્ટિસ પહેલા ખેલાડીઓને કોચ લેંગરે ખુલ્લા પગે ફેરવ્યા હતા।